Hello everyone, I am Dr. Navjot Simi, 2018 batch IPS officer. I am currently posted as ASP cum SDPO in Dehri subdivision of Rohtas district. Today we will talk about the role of an IPS officer and how my journey has been, starting from my probation that happened in Patna to my first posting in Rohtas. We come, after completing our phase 1 in NPA, they send us to our states for 6 months of district training. So I landed here in Patna, and after a week of the police headquarters attachment, we were allocated our districts for the training. I was allocated Patna and I was attached to the district police office. So there are various sections of the police office. I was asked to have a look into and also try to understand how the various sections work, also in tandem and with the district administration in general, how there is a coordination between the different departments as well. So after completing my training with the DPO for about, I would say, 2 months, I was sent for the court attachment, district court in Patna. I was attached to the public prosecutor there, and he also threw light upon some important trial cases that were taking place at that time in the district court. So I also attended few sessions with the district judge, and he also, gave few insights about how the courts functions in general and what is the role of a police officer in, especially in the fast disposal and speedy trial. So after completing my court attachment, I was given an independent charge of a police station, mostly in the rural area of Patna. So I was given the SHO charge of Shahpur Thana, that is there in the Danapur subdivision of Patna. So I landed up in Thana, and I started to know how a Thana functions. जो वहाँ पे ऑलरेडी पहले जो SHO थे, the SSP sir had attached him with me. So he used to tell me that how a regular day work is carried in a Thana. सो जितने भी डार्क फाइल्स आती थी, दैट वॉज माई फर्स्ट एक्सपोजर टू दी डार्क फाइल्स. और उसके अलावा जैसे जो पब्लिक मिलने आती थी, दैट वॉज माई फर्स्ट एक्सपीरियंस कि दैट आई वॉज डायरेक्टली लिसनिंग टू द प्रॉब्लम्स ऑफ द पीपल. सो मीडिया पर्सन्स ऑल्सो यूज टू कम, सो आई डिड नॉट हैव एनी ऑफ द एक्सपीरियंस हाउ टू इंटरेक्ट विद द मीडिया पर्सन्स. सो इवेंचुअली आई लर्न अ लॉट फ्रॉम दैट पोस्टिंग, दैट हाउ टू डील विद द मीडिया, हाउ टू डील विद द डिफरेंट persons or different persons from different organizations that have to work in coordination with the thana. कोई भी जैसे मान लीजिए social events होते हैं, festivals होते थे, सरस्वती पूजा for example जैसे उस time पे हुआ था, और प्रकाश पर्व उस time पे मनाया गया था पटना साहिब गुरुद्वारा में. तो I was attached there. तो जो मेन जो प्रेमाइसिस थे गुरुद्वारा के, उसका पूरा सिक्योरिटी का इंचार्ज मुझे बना दिया गया था. सो आई लर्न अ लॉट अबाउट हाउ टू हैंडल द सिक्योरिटी ऑफ द गुरुद्वारा ड्यूरिंग सच एन इम्पॉर्टेंट एंड बिग इवेंट. वहाँ पे पूरा एक टेंट सिटी लगाया गया था गंगा के किनारे पे. सो द फुटफॉल वॉज ह्यूज उस टाइम पे, मतलब ऑल अक्रॉस द कंट्री लोग आए थे वहाँ पर. सो उन सबका मैनेजमेंट मैंने बहुत चीज़ सीखा कि कैसे उसको मैनेज करना है, हाउ टू कंट्रोल द ट्रैफिक, हाउ टू अलाइन द रूट्स, मतलब जो श्रद्धालु आ रहे थे वो कौन से रास्ते से जाएंगे, गाड़ियाँ कहाँ पार्क होंगी, वो कौन से रास्ते से बाहर आएंगे. और ऑल्सो द VIP विजिट्स, वहाँ पे VVIP विजिट्स हुई, CM आए, उनके जो गवर्नर हैं वो आए, और बहुत सारे सीनियर ऑफिशियल्स आए. तो उनको कैसे हैंडल करना है, हाउ दी टीम्स विल वर्क इन टैंडम, मतलब CCTVs कहाँ पे लगाए जाएंगे, जो ड्यूटीज़ हैं वो सारे कैसे बांटी जाएंगी. सो आई लर्न अलॉट अबाउट दी मैनेजमेंट ऑफ दी सिक्योरिटी फ्रॉम दैट अटैचमेंट. सो इसके अलावा मैंने थाना में खास करके ये सब सीखा कि FIR कैसे दर्ज होता है, मतलब कौन से रिकॉर्ड्स मेंटेन किए जाते हैं, देर आर डिफरेंट रजिस्टर्स एंड रिकॉर्ड्स इन दी थाना, वो कैसे मेंटेन होते हैं, हाउ टू मैच वन रिकॉर्ड विद दी अदर, और बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें, जैसे मान लीजिए कि कोई
कुछ मान लीजिए कुछ गलत हो रहा है तो आपको वो गलती कैसे पकड़नी है अपने सबॉर्डिनेट की या तो. सो दैट वॉज अ ह्यूज लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी. आफ्टर कम्प्लीटिंग माई चार्ज एज एस एच ओ वी वर सेंट बैक टू दी एन पी ए फॉर फेज़ टू. तो फेज़ टू मेरा हुआ एन पी ए में. एन पी ए में फेज़ टू कम्प्लीशन के बाद दिस इज़ माई फर्स्ट पोस्टिंग. सो आई एम प्रेजेंटली पोस्टेड इन डेहरी जो कि रोहतास डिस्ट्रिक्ट में है. सो आफ्टर लैंडिंग अप हेयर आई हैव बीन यू नो हेयर फॉर द पास्ट 5 months. सो आई हैव लर्न दैट द बेसिक रोल ऑफ पुलिस इज द मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर एंड ऑल्सो द इन्वेस्टिगेशन. बाकी जो पुलिस जैसे काम करती है उससे क्राइम प्रिवेंशन भी होता है और क्राइम कंट्रोल भी होता है. ये भी पुलिस का एक इम्पॉर्टेंट काम होता है. और पुलिस का ये भी काम है कि जो हमारे सिटीजन्स हैं जो नागरिक हैं उनके अंदर एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी लेकर आना है. सो विच विल हेल्प इन एनहांसिंग देयर क्वालिटी ऑफ लाइफ. तो ये सब काम पुलिस के हैं. और मैंने बहुत सारा पेपर वर्क भी सीखा है जब से मैं अपनी यहाँ पोस्टिंग पर आई हूँ. ये जो पेपर वर्क है इट्स अ लिटिल डिफरेंट फ्रॉम द थाना इन द सेंस दैट ये आप डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के साथ भी कोऑर्डिनेट करते हैं. आप एसपी ऑफिस के साथ डायरेक्ट कोऑर्डिनेशन में हैं. आप डीएम ऑफिस के साथ डायरेक्ट अब कोऑर्डिनेशन में हैं. आपको एक ओवरऑल पर्सपेक्टिव पता चलता है दैट हाउ द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन वर्क्स. हाउ दी अ पेपर गोज राइट फ्रॉम द लोअर लेवल टू द हायर लेवल. तो आपको उसका समझ में आता है. एंड धीरे धीरे वॉट आई हैव यू नो एक्सपीरियंसड इज़ दैट कि आप इवेंचुअली आपको ऑटोमेटिकली समझ आ जाता है कि आपका ये पर्टिकुलर लेटर या इन्फॉर्मेशन आपको अगर चाहिए तो कौन से डिपार्टमेंट से मांगा जाएगा और किस चैनल से मांगा जाएगा. दैट यू ऑटोमेटिकली लर्न. और फिर आप अपनी बहुत सारी कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी इम्प्रूव होती हैं. यू गेट टू इंटरेक्ट विद यू नो द इंडस्ट्रियलिस्ट जो होते हैं आपके एरिया में. यू गेट टू इंटरेक्ट विद द पीस कमेटी. मान लीजिए आपके यहाँ फेस्टिवल्स हो रहे हैं उनके साथ इंटरेक्शन करना है. यू ऑल्सो लर्न अबाउट द वेरियस प्रोसीजर्स एंड प्रोटोकॉल्स दैट आर बींग यू नो डन फॉर द VVIP विजिट. अभी रिसेंटली यहाँ पे CM विजिट हुआ था तो उसका जो सिक्योरिटी इंचार्ज थी वो मुझे ही बनाया गया था. तो मैंने उससे बहुत चीज़ें सीखा कि जैसे जब VVIP आएंगे तो मतलब कौन कौन से एंगल से हमें सिक्योरिटी को रख कर हमें फोर्स का डिप्लॉयमेंट करना है. कौन सी प्रेपरेशंस हमें उसके लिए करनी है. कहाँ कहाँ पे DFMDs लगेंगे. कहाँ पे CCTVs लगेंगे. कौन सा रूट लाइनिंग हमें करना पड़ता है कि VVIP कौन से रूट से आएंगे और कौन से रूट से वापस जाएंगे. हमें ट्रैफिक मैनेजमेंट करना पड़ता है उसके लिए ताकि मतलब जो जनरल पब्लिक है उनको भी कोई परेशानी ना हो या फिर कम से कम परेशानी के साथ हम जो VVIP मूवमेंट है उसको करवा सकें. सो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी मुझे अभी फर्स्ट एक्सपोजर मिली. वो भी डायरेक्टली एक्सपोजर मुझे मिला. सो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ही आप किसी नई पोस्टिंग में आते हैं तो आपको कुछ नया ही सीखने को मिलता है. तो अब SHO से लेकर ASP तक मैंने काफ़ी नई चीज़ें सीखी हैं और काफ़ी डिफरेंट टाइप का एक्सपीरियंस भी रहा है. I would also like to say that policing is a little demanding job. At times it also becomes little distressing. So in this situation I think physical and mental fitness is really important for an IPS officer or any police officer for that matter. So you need to keep your mind in a peaceful state. And uske liye I would say that a proper diet, a proper workout schedule and meditation is very important. तो आपका जो work life balance है उसको भी आपको maintain करना है. आपका जो family life है वो भी आपको अच्छा रखने की कोशिश करना चाहिए. Only then you can excel in your professional field also. अगर आपका mentally आप खुश हैं, mentally आप परेशान नहीं हैं, तो आपका जो output है वो काम में भी ज़्यादा निकलेगा और आप कोई से वर्क सेटिस्फेक्शन जो आप जिसको हम बोलते हैं वो भी आपको बहुत ही अच्छे से मिलेगा. आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू सो मच.